वेलकम बैक टू द अनदर व्लॉग फ्रॉम द बर्थडे मॉर्निंग टू द बर्थडे इवनिंग। बर्थडे ब्रिंग इन हो चुका है। दिमाग खराब है मेरा। बर्थडे बताइए ज़रा, व्हाट आर यू प्रिपेयरिंग फॉर योर हस्बैंड? I am making mayonnaise sandwich for my husband and for everyone. And I am here to help her. रिमेम्बर मैंने ये वाली सैंडविच बनाई थी एक अपने लास्ट ब्लॉग में जब यशा जानवी आई थी। क्या आई हैव डिसाइडेड कि एक सिंगल काटने से अच्छा है पूरे में बना लो और सेक के तब काट लूँगी ना। जितनी तैयार हो गए पहले इसे सेक लेते हैं। क्या फर्स्ट सैंडविच इज ऑन पैन। सीखने के बाद ज़्यादा परफेक्ट कटेगी। So ये रहे हमारे mayonnaise सैंडविच और खा के बताते हैं क्या। सॉस निकालो साहिबा नीचे से। बड़ी मिठाई नाश्ता हो चुका था डन। उसके बाद तुरंत मैंने जल्दी फटाफट ब्लॉग एडिट करके भी डाल दिया है, तो जाके देख लो भैया के बर्थडे ब्रिंग इन का ब्लॉग। एंड नाउ इट्स टाइम। अभी देयर इज़ 2 प्लान्स, एक रात का प्लान है और एक अभी का प्लान है। वो प्लान है ये है अभी का कि अभी भाई भाभी जा रहे हो, तो मुझे थोड़ा सा भाभी का थोड़ा सा प्लान था कार में डेकोर करने का, तो मैं वो जा रही हूँ उनकी हेल्प कराने। उसके बाद हम रात का प्लान भी एग्जीक्यूट करेंगे और आज मुझे साथ साथ अपनी रील भी एडिट करनी है। सो मतलब मुझे अपनी विंटर कलेक्शन वाली मतलब विंटर गेट रेडी विद मी वाली मुझे रील भी बनानी है। सो चलो शुरू करते हैं जल्दी। पहले मैं डेकोर वाला काम कंप्लीट करवाती हूँ एंड उसके बाद मैं देखती हूँ कि आगे मुझे और क्या क्या कितना फटाफट मैं कर सकती हूँ। करते हैं सबसे पहले तो डेकोरेशन शुरू करते हैं। आई एम स्मार्ट इनफ। जल्दी दिस मशीन इज लाइव। जल्दी इस मशीन से फुला लेते, वरना भाभी भाई को देर हो जाएगी। भाभी का थोड़ा सा कार वाला एग्जीक्यूट करने का प्लान है। कुछ प्रोग्रेस ऐसी है, एक मेरे हाथ में मैंने इनफ फुला लिया, थोड़ी सी और फुला लेती हूँ कि कार में बस भर जाए कार किसी तरह। दूल्हा दुल्हन तैयार हो गए हैं। जस्ट मैरिड के लिए कार तैयार की जा रही है। में खाली एक फर्क है कि एक बच्चे का इजाफा है। वाह, मुझे डिक्की को नहीं आती भैया। यहाँ ये दिखाइए, जो बॉनफायर का इंतजाम है इसको हटाना पड़ेगा यहाँ से। आज हमारे घर में रात को बॉनफायर बारबेक्यू आज है बॉनफायर, इसलिए पहले से ही लकड़ी वकड़ी आके इंतजाम है, क्योंकि रात को हम लोग करने वाले हैं क्या साकिब, बारबेक्यू। बोलना नहीं आता, मैं कुछ नहीं बोलता। ये एग्जाम ऐसे ही दे आया है, इसको कुछ नहीं बोलना आता। मैं घर के सोफे की तकिया यहाँ क्या करती हूँ। आइए यहाँ कार इज ऑलमोस्ट डन, फुल हो चुकी है पूरी। और बलून्स नहीं है। देखा भाभी, बिना टेप के हो गया। उधर देखो उधर। और हम यहाँ पे तैयार हो के यहाँ जाएगा। हाँ साहिबा वो टूट ना जाए। अच्छा लगा भैया आपने थैंक यू। अपने बर्थडे का डेकोरेशन अपने आंखों के सामने देखते हैं। ये बंद करने के बाद खुलेगा कि नहीं खुलेगा। भैया अपनी डिक्की खोलो, देखो खुलेगा जैसे सोचा है। 1 2 3 ये गुड वन, अच्छा लग रहा है। गो बाय बाय, हैप्पी बर्थडे। बाय बर्थडे। निकलो जाओ जल्दी जाओ।
पगन दूल्हा दुल्हन गए, जस्ट मैरिड गॉन। सो फाइनली भैया भाभी जा चुके हैं एंड अब नेक्स्ट प्रोसेस शुरू करते हैं। पहले कुछ खा पी लें, देन फिर आगे सोचते हैं क्या करना है। खाना हो गया, चलते हैं बी डिज़ाइन का थोड़ा काम का प्रोसेस देख लिया जाए क्या चल रहा है। सलाम भाई, अस्सलाम वालेकुम। हम गए थे लंदन, कहाँ पहुँचा है काम? पहुँच गया है, काफ़ी दूर पहुँच गया है तो अच्छा भी लगा। बीच बीच में थोड़े थोड़े से छींटे पड़ जाएंगे और क्या होगा, ये जो लाइन्स है इसमें कहीं कहीं बीच बीच में मोती ऐड हो जाएगी। खाना खाया है आप? हाँ, हमने अपडेट ली थी थोड़ी सी नीचे से, तो हमें पता चला। थोड़ा सा हम भाभी के साथ आज नीचे काम करवा रहे थे। सो ये था बी डिज़ाइन का वर्क प्रोसेस भी सही चल रहा है। अब मैं नीचे भैया के बर्थडे की तैयारी पे लगती हूँ, थोड़ी देर बैठती हूँ मम्मी के साथ जाके, फिर देखती हूँ क्या करना है। अपी ने भैया के लिए केक भिजवाया है तो वही मैं लेने आई हूँ। थैंक यू। मुझे यहाँ छोड़ा था, कहाँ पे छोड़ा था? इसके जस्ट पीछे, पवन साड़ी के जस्ट सामने है। तो मैंने बोला थैंक यू सो मच। ओके, थैंक यू। Here is the cake. You, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. जो डिलीवरी वाले भैया थे उन्होंने बोला विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे। मैंने बोला इट्स नॉट माय बर्थडे, इट्स माय ब्रदर्स बर्थडे। इट्स फ्रॉम योर सिस्टर। ओपन इट। चूज मैंने किया है। शुक्रिया, थैंक यू। का मचा दिया है। एंड मैं सामान कलेक्ट करने लगी हूँ, मुझे जो जो चाहिए। हो चुकी हूँ मैं तैयार, अब टाइम है फटाक से, जल्दी से टाइम है मैं सब चीज़ें करवा लूँ और कंप्लीट कर दूँ, क्योंकि नीचे स्टार्ट होना है बॉनफायर। और यहाँ पे मैं आ रही थी लेने सामान। मैं यहाँ पे इसको बुला रही हूँ, मम्मी यहाँ बैठ के व्लॉग देख रही। वाह, इतनी मेहनत करके तो आप ये एंटरटेनमेंट देख पाती हैं। गुड वर्क मम्मी, गुड वर्क। गुड वर्क। हार मानो मम्मी, हारी मम्मी, हारी नहीं हो पाएगा। मेरे अंदर की सांस खत्म हो चुकी है, अब नहीं बचेगी। नो मोर ऑक्सीजन लेफ्ट। बहुत गोलमाल है। आज ट्रैफिक की बहुत ज़्यादा आ रही है, इसीलिए अब मैं निकलना प्लीज। सरकने वाली कुर्सी ली हो तो वो ले लो ना, सीढ़ी। मदद लिटिल फिंगर वाली पकड़ना। वापस आ जाओ। और अब सुमैया ट्राई करते हुए सक्सेसफुल। स्कूल वाले आंसर पर अब देखो ये सही आएगा। हाँ सही है। बहुत मेहनत के बाद एक काम सक्सेसफुल। इससे ज़्यादा बेटर तो मैं अपनी गार्लेंड्स बना लेती थी। मिशन नंबर 2, मिशन नंबर 1, मिशन नंबर 2। हैप्पी बर्थडे तारी गुइया।
गुड गुड। कुल्चों का इंतज़ाम हो चुका है, अब बस खाने लगने का इंतज़ाम है। ये सब हनी चिली पोटैटोस, नूडल्स और बारबेक्यू का इंतज़ाम ये हो रखा है। अब पहले मैं नूडल्स निकल चुके हैं, हनी चिली पोटैटोस निकल चुके हैं। पहले बाहर चलते हैं, इसको लगाते हैं। वाह भैया, काम हम लोग करें, इंजॉय आप लोग करें। ये ढकना बेटा, कटना नहीं चाहिए और ऐसे रहना चाहिए। आज मैं आपकी कैमरा स्किल्स देखूंगी। अरे यार प्लेट वाली मंगवाए थे। कौन सी? उसके लिए तो बन गई। ये देखिए मेरी एक लड़की जुटी हुई है, ये देखिए। बस इसको जल्दी जल्दी पलटना है। क्या है? बस तुम इसमें लगा जिंदगी में ये काम हो रहा है। इसको भी देख लो। अरे सही बन रहा है। गुड सुमैया, पहली बार के लिए सही हो रहा है। क्या वाला हीट फेशियल मिल रहा है? हाँ सुमैया, वाह ये तो सही निकल रहा है। हाँ मम्मी अब अप्रूव करेंगे। लो सुमैया, मम्मी को दो। बता मम्मी जल्दी, सही सीखा है कि नहीं सीखा? बहुत टेस्टी, सच में सही सीखा है? बहुत अच्छा। मुझे भी खिलाओ। कोई तो तैयार होके आया है। वाह वाह वाह। मैं पलटना है, देखो बीच में लटक गया है। मतलब जहाँ खराब हो सुमैया तुरंत साहिबा ये वाला तुमको पलटना है। हमारे मेरे पास पूछा इसके बाद तुम्हारा ही नंबर है। मम्मी है, पक्कन है, सब के पास। फोटो सेशन इज ऑन। सब लोग को ऐसे घुमा के रखो। 1 2 and 3। भैया को उठा दिया आप। ये अल्लाह करे कि ये जले। आगे ब्लर नहीं होनी चाहिए। फ्रॉम फैमिली, फ्रॉम सिस्टर्स। पूजा सारी लाइट चलो भैया देखो, बंद करो सारी लाइट। अलग लेवल चल रहा है भाई साहब। आप देखो हमदान। वाओ, हटो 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 भैया देखो। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। वाह हमदान को देखो। ये भैया के बर्थडे के लिए टू यू। थैंक यू। भैया नहीं आई क्या? तो मैं ये बुला रहे हैं भाई। सब लोग हाँ चलो। मेरे महबूब पहली बार गाई हो गई है बर्थडे पार्टी पूरी। यहीं पे करते हैं इस व्लॉग को ख़त्म। एंड अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग वेंट सो वेल। सब कुछ बहुत अच्छे से हुआ। सब लोग उठ के अब आ चुके हैं अंदर। एंड मैं यहीं पे इस व्लॉग को ख़त्म करती हूँ। प्रेफर ईटिंग दिस मोर बिकॉज इसका भुना हुआ टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एंड आई नो कि ठंड में बहुत सारे लोग को अच्छा लगता होगा। पता नहीं क्यों आज मुझे इतना चिकन विकन खाने का मन नहीं कर रहा था। तो नाउ आई एम ईटिंग दिस शकरकंद। बहुत ज़्यादा मुझे अच्छी लगती है और स्पेशली आग में भुनी हुई तो बहुत ज़्यादा। तो आई एम ईटिंग दिस एंड आई होप कि आप सबको भी ये बर्थडे का ईव जो हमने प्लान किया था वो अच्छा लगा हो। सो यहाँ पे मैं अब इस व्लॉग का एंड लेती हूँ। आई होप आपको अच्छा लगा। एंड बिफोर एंडिंग दिस व्लॉग आई रियली वॉन्ट टू थैंक 2 people here, Simran's World and the Maiza Vlogs.
थैंक यू सो मच। आई लिटरली सी ईच एंड एवरी कमेंट आप दोनों के प्रॉपरली, एंड थैंक यू सो मच फॉर अप्रिशिएटिंग। फर्स्टली माइजा व्लॉग, येस आई नो वो कॉर्नफ्लावर वाला चीज़ पक्का मैं अगली बार से उसे वैसे ही डालूँगी। मुझे भी पता था, बगल में मेरी बहन भी खड़ी थी एंड उसने भी मुझे सेम चीज़ बोली थी, लेकिन उस वक्त मैं जल्दी में मैंने वैसे ही डाल दिया था। बट मैं अगली बार पक्का पानी में डाल के डालूँगी। बट थैंक यू सो मच, आपने उस चीज़ को नोटिस किया। एंड मोर ओवर, उससे ज़्यादा सिमरन्स वर्ल्ड, आई लिटरली वॉच एवरी सिंगल कमेंट ऑफ योर्स एंड येस सी, आपने मेरे से बोला था बट मतलब मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप इस तरह देख कर अप्रिशिएट करते हो, तो थैंक यू सो मच। दिल से बहुत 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 ज़्यादा शुक्रिया है आपको सिमरन। एंड लिटरली मैंने आपके खुद के भी वीडियोस देखे हैं, क्योंकि आपके कमेंट्स आते हैं तो फिर मैंने आपके चैनल पे खोला था एंड यू डू सच अमेजिंग मेकअप, मैंने देखा है एंड आई रियली लाइक्ड इट। सो good luck for your work as well, and thank you so much for appreciating Maisa Vlogs. Thank you so much for every blessings, duas which you give me always. So both of you, thank you so much for always commenting, appreciating and giving good suggestions and always boosting. So I am ending this vlog here, and all the best to both of you as well for your vlogging, and thank you so much for everything. एंड आई होप ये बर्थडे का व्लॉग आप सबको अच्छा लगेगा। इफ़ यू लाइक इट प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब टू माई चैनल। हैप्पी बर्थडे भैया, थैंक यू। हैप्पी बर्थडे टू योर हस्बैंड एंड एंडिंग दिस व्लॉग हियर। लाइक शेयर सब्सक्राइब टू माई चैनल। सी यू सून विद अनदर व्लॉग।